भी साफ करना लगा। ये रहे हमारे पिजन, कितने प्यारे माशाल्लाह। 2 साल हो गए थे, सारे कहते थे लो जी अंडे नहीं देते हैं, देखो आज मैंने दे ही दिए। ये देखो ये देखो ये देखो, ये अंडे छोटे छोटे। इसके अंदर कुछ चीज़ डालते हैं, थोड़ा काटन शाटन जाकर नरम चीज़। ये पानी पी रहा है छोना बच्चा है। सोने बच्चे, कितने प्यारे बच्चे। अभी अम्मा अब्बा भी बनने वाले हैं।